कि हमने बहुत कुछ एक साथ मिलाकर कुछ नया बनाने का जो अंदाज है वो आप दुनिया में कहीं और देखेंगे नहीं। मैं तीन लेसन्स के लिए गया था वो चीज़ सीखने। मेरी प्रोफेसर थी, कोई पर्शियन की प्रोफेसर, वो थोड़ी हाई लेवल की थी, कभी मैं उर्दू लिखना सीख नहीं पाया, पर उन्होंने एक बात बोला था और वो बात ये है कि सिर्फ हिंदुस्तानी तोता है जो सब कुछ बोल लेता है। और आज अगर हम हिंदुस्तानी कौन हैं, हम वही है जो अंग्रेजी भी बोलते हैं, हिंदी भी बोलते हैं, उर्दू भी बोलते हैं, कन्नड़ भी बोलते हैं, सब कुछ बोलते हैं। और उस हिंदुस्तान को कोई बांट नहीं सकता जब हम एक दूसरे की जबान बोलते हैं, जब हम एक दूसरे के दिल में जाते हैं, कोई उनके सुख दुख गम सब में शरीक होते हैं। और ऐसे हालात में जो NRC का मसला है, जो आसाम में शुरू हुआ है, जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने लागू किया है, मैं ये समझता हूं कि इस मिली जुली हिंदुस्तान के खिलाफ जो हम मैन ऑफ लॉ जो कहते हैं, हम जो मैन ऑफ लॉ जब कोई गलती करते हैं तो उसका जो असर है वो जेनरेशन्स पर चलता है, सदियों पे तक चलता है। हम मैन ऑफ लॉ, दो बड़े मैन ऑफ लॉ है इधर जिसके बारे में मैं जिक्र कर रहा हूँ। एक थे मोहम्मद अली जिन्ना साहब, जो बहुत साल बहुत लोग अब कैद आजम उनके नाम में हमसे जानते हैं, उनके पॉलिटिक्स से जानते हैं, पर एज अ मैन ऑफ लॉ आई फर्स्ट सी हिम एज अ लॉयर। एज अ लॉयर वॉज द लीडर ऑफ द बॉम्बे बार एंड इन ऑल मैटर्स एक्टेड सिंपली एज अ लॉयर। सो व्हेन ही सॉ दैट अ केस कुड नॉट बी वन फॉर अ क्लाइंट, ही बेसिकली सेड लेट अस पार्टिशन, और ही अलाउड अ पार्टिशन। What was left behind, and that is the country that we built, that we built over 70 years. We were an ancient civilization, yes, but as a modern nation we are no more than what started off in 1947, and we are a continuing work in progress. And it is that idea of India that came into our constitution, that we brought forth and gave it to ourselves in 1950, which basically was written against a backdrop of great violence. You had the violence of partition, you had the violence of the World War, you had the violence of the Jewish Holocaust, you had the assassination of the father of the nation. And at that point of time, our founding father said, no more of this. Let us try and build a new India, which is equal, which treats everybody equally, which protects everybody's right to a religion, to a language, to a culture, but it goes on together. That is essentially that great idea of India that we all set out on and which is under threat. And the NRC process is the other idea of India, the current dispensation. I say so with a sense of responsibility that it is a bad idea which started off as a local problem and is now threatening to get out of hand.
You see, we were all one country before 1947. And at that point of time, when there was a united Bengal and Assam, there were lots of movements of people, especially from the overpopulated areas to the lesser populated areas where there was land. There were people who were there earlier. They did not really cultivate too much of the land. There was land available, people moved, but there was always that feeling among those who were inside that these outsiders are coming in and taking everything away. Be that as it may, this was a local problem. Partition suddenly added a new definition to that problem. It then created a situation where this much was India, this much was not India. People flow for employment, people move for employment. I have moved from Karnataka and Bombay to Delhi for work. All my brothers and sisters, they are all abroad. We are a nation of migrants. We are a nation who go wherever there is work. Jo bhi pyar se mila, hum usi ke ho jaye. And that is the idea of India. So, जब मैं बम्बई में था, मेरी उर्दू और भी कमज़ोर थी, तो उस ज़माने में जब टीवी पे सिर्फ दूरदर्शन हुआ करता था, तो दूरदर्शन पे जब फिराक साहब का वो जो था कि सर ज़मीन हिंद पर अकवाम आलम के फिराक काफिले बसते गए, हिंदुस्तान बनता गया, तो हम जो काफिले देखते थे, वो चाहे आर्यंस के हो, चाहे द्रविड़ियन के हो, चाहे हम जैसे लोग हो जो कर्नाटक से बम्बई आए थे, जैसे मेरे दादा जो बम्बई आए थे काम, सभी जगह लोग जाते रहते थे. और उसी लिए हमारे भारतीय संविधान में है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट इन इंडिया. ऐसे समाज में जब एक लोकल प्रॉब्लम और एक लोकल कॉन्शियसनेस कि ये जमीन हमारी है और इस पे कोई और नहीं आ सकता, उसे हम अब इंस्टीट्यूशनलाइज करने चल रहे हैं. एनआरसी में ये आप बताइए कि आपके दादा असम में थे, और अगर आपके दादा असम में थे तो क्या सबूत है, क्या पेपर्स है, और उस पेपर्स को हम प्रोसेस करेंगे और फिर कह देंगे कि आप इंडियन है या नहीं. सवाल ये आप अगर पूरी प्रोसेस देखें, मेरा ये कहना है, आप ये जो प्रोसेस अब तक चला है वो सिर्फ यही कहता है कि आप कागजात से ये साबित कर सकते हैं कि आपके दादा या पाप या परदादा का नाम एनआरसी 1951 में था या नहीं. ये सिर्फ 1951 असम के एनआरसी की अपडेशन है. इससे ये साबित नहीं होता है कि आप इंडियन नहीं हो. ये बहुत अहम मुद्दा है, क्योंकि आप तो सिर्फ यही कि कागजात पे ये साबित होता है या नहीं होता है. तो मेरा ये मानना है कि जिन जिन के नाम एनआरसी के अंदर आ गए हैं, एटलीस्ट एक चीज साबित हुआ है, जिनका नाम रह गया है उनको साबित करने का एक अलग प्रोसेस है. और वो जब स्थान का कॉन्स्टिट्यूशनल है, वो भी एक सवाल है, और बहुत सारे उसके मसाइल अजीजुर रहमान साहब ने बताया है, और उस पर हमारा काम चालू रहेगा. पर मेरा सिर्फ एक ही गुजारिश है यहाँ कि ये जो आइडिया है एनआरसी वाला, ये एक लोकल इश्यू है, लोकल प्रॉब्लम्स के तहत हुआ है, उसे वहीं तक सीमित रखें, बाहर बढ़ने ना दें. और बाहर बढ़ने से आप कैसे रोकें? मेरा ये
मेरा ये ही सुझाव है और जहाँ जहाँ मैं जाता हूँ मैं यही कहता हूँ कि एनआरसी का डर अच्छा है। अगर आप उस डर के कारण आपके सारे पेपर्स और आपके फैमिली में जो सब है उनके सारे के और जो सब आपके साथ काम करते हैं उन सब के पेपर्स आप जहाँ तक हो उसे कलेक्ट करो, जहाँ सब गलतियाँ हैं सब सॉल्व कर ले और तैयार रहे। और सबसे बड़ी तैयारी ये है कि आपके जिनके जो भी 18 साल से ऊपर है उसका नाम वोटर्स लिस्ट में ज़रूर डालिए, क्योंकि हमने ये देखा है कि आसाम में जो निकंदर के वोटर्स लिस्ट और 66 के वोटर्स लिस्ट में क्या क्या सब जुल्म आज होने लगे। आज अगर आप 2019 में अगर आप उठ खड़े ना हो और आपके पेपर सब सही ना करें और वोटर्स लिस्ट में ना आए तो हमें पता नहीं है कि अगला कौन चीफ जस्टिस, अगला कौन सुप्रीम कोर्ट क्या कह सकता है। तो डर जो आपसे काम करवाता है वो अच्छा डर है। डर जो आपको पैरालाइज करता है, नहीं अरे ये बिल्कुल झूठ हो रहा है हम क्या कर रहे हैं, और सिर्फ आपके हाथ पे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा। कहीं तो मैंने पढ़ा था कि अल्लाह उसी की मदद करता है जो खुद की मदद करता है। तो मेरी गुजारिश है कि आप जब खुद और पूरे फैमिली के तहत वोटर लिस्ट पे हो आप एक ऐसा ब्लॉक बना सकते हैं जो आपके पॉलिटिकल पावर भी बढ़ा सकता है। और जब आखिरकार सारा पॉलिटिक्स सारा लॉ उसी का एक नंबर्स गेम है, अगर आपके नंबर्स सही है और रजिस्टर पे है और आपका हक बनता है वोट करने के लिए तो आपकी किस्मत आपका जो फेट है आप खुद लिख सकते हो, खुद ही को बुलंद कर सकते हो। एक लिटरेरी कॉन्फ्रेंस में एक सुप्रीम कोर्ट जज न्यायाधीश साहब भी बैठे थे और वही तो वो भी कुछ ऐसे ही सारे एनआरसी वाले या टीडी वोटर्स मामले में मैंने उनके सामने भी अपेयर हुआ था। बहुत सारे मैटर्स में उन्होंने अच्छा ऑर्डर किया था। उनको जो राहत इंदौरी साहब का जो सुनाया था वो हमेशा मेरे जहन में है और मैं ये चाहता हूँ कि सभी के जहन में हो कि सभी का खून यहाँ में शामिल है, यहाँ की मिट्टी में किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। और हम जीते जी ऐसे करें कि जब हमारा भी एक खून इसी मिट्टी में जब शामिल हो हमारे जो आगे के जो आने वाले पीढ़ियाँ हैं उनके लिए एक अच्छा हिंदुस्तान, एक बुलंद हिंदुस्तान और एक अच्छी विरासत, डॉक्यूमेंटेड विरासत छोड़ जाए। किसी मेरी बात सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।